उस्ताद जी प्रैशर भी जड़ा ना 6 ते वे ते आ सीट चाढ़ लगे फड़ लेंदी है साली चुकती नहीं है वेख्या हम की रौला है हमने फड़ ली है सीट फड़ ली तो सीट फड़ ली चलो कि चुक नहीं रही प्रैशर भी ठीक है जी दूजी साइड उत्थे चुकी है चुक लेंदी है इस पासों नहीं चुकती कोई इस पासों नहीं चाह रही